हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। तो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं खांसी चाहे कितनी भी पुरानी हो, कैसी भी खांसी हो, आपकी 101% बिल्कुल ठीक हो जाएगी। क्योंकि आज की ये रेमेडी जो है 101% वर्किड है। ये आपकी खांसी को तुरंत भगाएगी, छाती पे जमा हुआ बलगम जो है उसका सफाया कर देगी और आपकी खांसी से छुटकारा आपको मिल जाएगा। ये आप बच्चों को भी दे सकते हैं, बड़ों को भी, बुजुर्गों को भी, जवानों को भी। ये हर किसी के लिए सुइटेबल नुस्खा है। तो दोस्तों, हम आपको बताएंगे कि ये हमने पाउडर किस चीज़ का लिया है। तो आइए जानते हैं इस रेमेडी के बारे में। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए आए हो तो फिर चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। तो दोस्तों, हमें इस रेमेडी में सबसे पहले तो लेना है शहद। शहद अगर आपके पास मार्केट वाला ना हो करके घर वाला प्योर, यानी कि गांव में जो शहद तोड़ते हैं, छत्ते लग जाते हैं, वो अगर आपके पास है तो मज़ा ही आ जाएगा आपको। तो फ्रेंड्स, हमने मार्केट वाला लिया है, फ़िलहाल हमारे पास नहीं है। उसके बाद में ये पाउडर है मुलेठी पाउडर। मुलेठी पाउडर के नाम से आपको किसी भी पंसारी की दुकान पर बड़ी ही आसानी से मिल जाएगा। आपको ये आप ला करके रख लीजिए। जब भी कभी आपको खांसी हो या फिर आपके बच्चों में छाती पे जमा हुआ बलगम है, कफ है, बहुत ज़्यादा परेशान है खांस खांस कर, तो आप इस रेमेडी को बनाइए और इसका इस्तेमाल कीजिए। इससे आपकी खांसी जो है तुरंत भाग जाएगी। तो फ्रेंड्स, हमने 1 चम्मच के करीब शहद लिया, आधा चम्मच इसमें मुलेठी पाउडर डाला, इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसको लेना कैसे है वो भी आप जान लीजिए। तो आपको दिन में 3 से 4 बार अपनी उंगली पर इस तरीके से लेना है और ऐसे चाट लेना है। 3 से 4 बार दिन भर में कीजिए। एक ही दिन में आपको आराम मिल जाएगा। अगर एक दिन में नहीं मिला तो 3 दिन में तो जड़ से ही आपकी खांसी का सफाया हो जाएगा। फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए।